वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी बेटा, आप अपना तारफ़ करवा दें। मेरा नाम अनसली है। अनसली, आपका पहला टेस्ट है या दूसरा टेस्ट है? दूसरा ऑनलाइन दूसरा टेस्ट है। अच्छा, एक क्वेश्चन आपसे पूछना है, आप हमें ये बताएं कि इनपुट डिवाइसेस क्या होती हैं? जो कंप्यूटर को डाटा फराहम करती है इनपुट डिवाइस। यस, शाबाश शाबाश, ठीक है जी, आप स्टार्ट करें बेटा। वेरी गुड। यस, ये क्या स्कोर है? 49। ओहो बेटा, थोड़ी बैड लक हो गई है। अगर ये 50 से ज़्यादा होता तो फिर आपको 25/25 नंबर पूरे मिलते, लेकिन अभी आपको 25 में से 20 नंबर दिए जा रहे हैं। लेकिन वेरी गुड, शाबाश, ये अच्छा रिजल्ट है।